हेलो एवरीवन, आपके सामने मैकबेरी डीएक्स सिरप है। और ये जो है आपको गहरी खांसी हो, ठंड का मौसम में अभी लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, तो ये जो है कफ को तुरंत रिलीफ करता है, खांसी को तुरंत ठीक करता है। इसमें आप कंपोजिशंस की बात मैं करता हूँ तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन जो कि 10 mg मिला हुआ है, क्लोरोफेनाल्मीन 4 mg मिला हुआ है। और इसको यूज़ करने का मैं विधि बता रहा हूँ। जो 14 साल से ऊपर के लोग हैं, एक एक ढक्कन 10 ml करके 3 टाइम पिएँ। और वो कृपया करके पानी ना पिएँ आधे घंटे तक। ये आपको हर मेडिकल स्टोर में आसानी से अवेलेबल है। इसका 87 रुपीज़ MRP है। कुछ डिस्काउंट्स वगैरह करके आपको मेडिकल स्टोर्स में आसानी से अवेलेबल है। बड़े बड़े डॉक्टर्स इसे रिकमेंड करते हैं। इसको पीने के बाद थोड़ी बहुत नींद भी आ सकती है, ठीक है। और एंटी एलर्जी के लिए सबसे बेस्ट ये शुगर फ्री मेडिसिन है।